अरे वाह, ये सब गाड़ी यहाँ क्यों खड़ी है? जरा देखे तो। देखो देखो देखो, ये गाड़ी क्यों खड़ी है यहाँ पे? आओ पता करते हैं हम लोग क्यों खड़ी है। अरे तुम लोग यहाँ पे क्यों हो? अरे देख नहीं रही हो, हम लोग गिट्टी लेने आए हैं। ओह, गिट्टी लेने आए हो? वाह देखो कितना सारा गिट्टी है, ये देखो। अरे तुम इसमें गिट्टी कैसे ले जाओगी? अरे मैं गिट्टी दे लेने के लिए आई हूँ, बोली हूँ। मैं इसमें नहीं लेके जाऊंगी तो फिर किस में लेके जाओगी? इतना सारा गाड़ी तुमको दिखाई नहीं दे रहा है? ओह इतना सारा गाड़ी है, देखो ये देखो। अरे ये तो ट्रेन भी है यार। वाह, ये लगता है इसमें लेके जाना है ना? हाँ हाँ हाँ, इसी में लेके जाना है। चलो चलो उठाते हैं अब। अरे चलो जेसीबी, चलो चलो। हाँ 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 हाँ, चलो चलो। इसको ऐसे उठाओ, इसको पीछे घुमाओ, इसको इसमें घुसाओ। चलो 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 चलो, जल्दी से उठाओ, जल्दी से उठाओ, उठाओ उठाओ। ये देखो, इसमें हम लोग रखे। ये देखो, इसको उठाओ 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 उठाओ। ये अब गाड़ी देखो चल पड़ी। ये देखो, ये इसमें गिरा दी। एक और बार को लाना है इसमें। ये देखो, ये देखो, इसमें देखो उठी। ये देखो, ये इसमें अब हम लोग डालो। ये डाल दिए। चलो तुम्हारा काम हो गया, अब तुम पीछे चलो पीछे चलो। ये चली गई, ये देखो चली गई। अब तुम ये देखो, अब इसमें अब हम लोग इसको ले चलो है। चलो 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 चलो, आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो, बढ़ते चलो। ये देखो, ये तुम्हारा और चला गया है। हाँ अब मैं भी जा रही हूँ। मैं जाऊँगी तभी तो उसको पता चलेगा ना कि मेरा घर कहाँ है। हाँ हाँ ठीक है, बाद में मिलते हैं फिर। हाँ ठीक। ये सारी चली गई, अब तुम लोग बचे हो। ये देखो, ये देखो।